तो गाइस फाइनली हमारी तीनों गाड़ियां लेके आ चुके हैं हम ट्रैक पे। चलो भाई तीनों भाई बैठ चुके हैं अपनी अपनी गाड़ियों में। 3, 2, 1 गो। चलो चलो भाई कुनाली अभी सबसे आगे कुनाली है, ये देखो अभी सबसे पीछे जी वैगन। ओहो ये रही लाइन, कुनाली जीत चुका है। सेकंड साहिल। भाई यार ये कब पहुंचेगा, ये तो बहुत ही स्लो है। ये तो भाई इतनी स्लो क्यों है ये देखो अब पहुंची है भाई। ये रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं।